एक पुराना सा हाउस था, हिल के बिल्कुल कॉर्नर पर। हवा चलती थी और खिड़कियों से सिर्फ खामोशी देखी जा सकती थी। और वहां रहती थी एक ब्लैक कैट, निक्स। निक्स ना कभी म्याऊं करती थी ना खिलती थी, बस चुपचाप सब कुछ ऑब्जर्व करती रहती थी, जैसे उसे सब पता हो, लेकिन वो बताए ना। एक रात बारिश के दरमियान एक अजीब सी स्क्रैचिंग साउंड आई दीवार के अंदर से। न रता, न कोई नॉर्मल नॉइज, कुछ था जो छुप कर रहता था। फायरप्लेस के पास एक फ्लोरबोर्ड हिलता हुआ सा लगा। निक्स ने उसे हल्के से टच किया और उसमें से गर्मी सी महसूस हुई, जैसे कोई अंदर सांस ले रहा हो। अगली रात निक्स ने एक सीक्रेट टनल डिस्कवर किया। वो टनल इतनी छोटी थी कि सिर्फ बिल्ली गुजार सकती थी। अंदर अंधेरा था और हवा में कुछ पुरानी यादों का फील था। टनल के एंड पर था एक क्रैक्ड मिरर, और उसमें जो रिफ्लेक्शन था वो निक्स जैसा था, बस उसकी आंखें ग्रीन थी और वो मुस्कुरा रहा था। बट कैट्स डोंट स्माइल, राइट? जब निक्स वापस आई तो रूम वैसा नहीं था। सब कुछ हल्का हल्का चेंज लग रहा था। सोफा की जगह, पेंटिंग का एंगल, सब ऑफ था, जैसे वो किसी और वर्ल्ड में आ गई हो। चेयर पर बूढ़ी औरत बैठी थी, जैसे हमेशा, लेकिन जब उसने आंखें खोली वो ग्रीन थी। उसने धीरे से कहा, तुम वापस आ गई हो निक्स। निक्स ने फायरप्लेस के मिरर में देखा। उसका रिफ्लेक्शन उससे अलग था, आंखें ग्रीन और स्माइल स्केरी सी। वो रिफ्लेक्शन कुछ कहना चाहता था। मिरर के अंदर वाली निक्स अब बाहर निकाल रही थी। बिल्कुल सेम फेस, लेकिन उसके अराउंड शैडोज थे, जैसे वो रियल निक्स बनने आ गई हो। सुबह की रोशनी में सब कुछ नॉर्मल था, सिर्फ निक्स की आंखों का रंग अब ग्रीन था। वो सिर्फ खिड़की से बाहर देख रही थी, जैसे कुछ इंपॉर्टेंट या डेंजरस अभी बाकी हो। नीचे से फिर स्क्रैचिंग की आवाज आई, जैसे कोई और अंदर फंसा हुआ हो। और अब निक्स वही कर रही थी जो पहले उसके साथ हुआ। हवा में एक हल्की सी विस्पर घूमी, कैट्स ऑलवेज कम बैक, चाहे उन्हें छुपा भी दिया जाए।